पता है कि इस दुनिया में एक ऐसी मछली भी है जो अपने दिमाग से सोचती नहीं। उसका नाम है जेलीफिश। मतलब ना दिमाग है ना दिल है, फिर भी जिंदा है। वही कुछ बेवड़े जो पड़े रहते हैं उनकी तरह। और सुनो, कॉकरोच अपने बिना सर के 1 हफ्ते तक जिंदा रह सकता है। और यहाँ कुछ लोग ब्रेकअप के बाद टूट जाते हैं, ना जाने ऐसे लगते हैं कि इनको कितने दिनों से टॉर्चर किया जा रहा हो। और कॉकरोच ना मुन्ना ना, सर कटने के 1 हफ्ते बाद भी जिंदा रहूंगा। जिंदा रहना है, जिंदा रहना मेरे खून में है, समझ में आई? और आप कमेंट में बताओ कि आपको ज़्यादा शौक जेलीफिश से लगा या फिर कॉकरोच से। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।